जय गो माता, जय गोपाल। इस भारत राष्ट्र में एक प्रांत ऐसा है जिसे महाराष्ट्र के नाम से जाना जाता है। जिस महाराष्ट्र में संत श्री ज्ञानेश्वर महाराज हुए, जिस महाराष्ट्र में समर्थ गुरु रामदास जी महाराज हुए, जिस महाराष्ट्र में वीरों की श्रेणी में वीर शिरोमणि छत्रपति शिवाजी महाराज हुए, शूरवीरों की और सनातन धर्मावलंबियों की जिसमें लंबी कतार रही, जिसमें संत गुलाबराव महाराज, संत श्री टेमे स्वामी वासुदेवानंद सरस्वती जी महाराज, अनेकानेक वीर संत हुए, वीरांगनाएं हुई, बहुत से वीर महापुरुष हुए। धन्य है वो राष्ट्र, वो महाराष्ट्र जो राष्ट्र के भीतर अपनी महानता समेटे हुआ है, इसलिए उसे महाराष्ट्र के नाम से जाना जाता है। सुखद खबर, आनंददायक खबर यह है कि इस देश की प्राण वेद के जननी, वेदों को भी जीवंत रखने वाली भगवती गौ माता को महाराष्ट्र माता के नाम से कल घोषित कर दिया गया। राज्य माता और महाराष्ट्र माता। गावो विश्वस्य मातरः, यह शब्द वेदों का है। शास्त्र में कहा गया गावो जगतस्य मातरः, गाय जगत की माता है। वेदों ने कहा गावो विश्वस्य मातरः, वो गो माता महाराष्ट्र में राज्य माता के रूप में पूजी जाएंगी। वहाँ की सरकार निश्चित रूप से गौ माता के अनुग्रह को प्राप्त करेगी। एक शुद्ध संकल्प वहाँ के मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे जी ने लिया है। धर्माचार्यों के बीच उनका यह अत्यंत श्रेष्ठ जो कदम है, ये निश्चित रूप से इस देश को समृद्ध बनाने के लिए अत्यंत आवश्यक था। इसलिए हम श्री मुख्यमंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करते हैं और भगवती गौ माता की जगत जननी यज्ञ की प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाली, यज्ञों को आधार के रूप में स्थापित करने वाली, यज्ञों की आधारभूता भगवती गौ माता, महाराष्ट्र माता, और धीरे धीरे भारत की माँ के रूप में संविधान के तौर पर उनको प्रतिष्ठा प्राप्त हो। इन्हीं शब्दों के साथ में गौ माता के श्री चरणारविंदों में हम बारंबार नमन करते हैं। नमो गोभ्यः श्रीमतीभ्यः सौरभेभ्य एव च, नमो ब्रह्मसुताभ्यश्च पवित्राभ्यो नमो नमः। यया जिस गौमाता के द्वारा यह सारा देश पल्लवित, पुष्पित और फलित होता है, ऐसी गौ माता के श्री चरणों में हम पुनः प्रणाम करते हैं। जिन गौ माता के पंचगव्य से मनुष्यों के पापों का शोधन होता है और जीवन का परम कल्याण होता है, उन गौ माता के श्री चरणारविंदों में बारंबार प्रणाम करते हुए अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय भारत, वंदे मातरम, जय गौ माता, जय गोपाल।